أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمزوا فيه واعلموا أن الله غني حميد الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون اے ایمان لانے والو جو پاکیزہ کمائی تم نے کی ہے اس میں سے خرچ کرو اور جو زمین میں سے ہم نے تمہارے لیے پیداوار اگائی ہے اس میں سے بھی خرچ کرو اور اس میں سے گھٹیا چیز خرچ کرنے کے لیے منتخب مت کرو حالانکہ اگر تمہیں لینا ہو تو اپنی آنکھ میچ لو گے اور جان لو کہ اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے اور ستودہ صفات ہے شیطان تم کو ڈراتا ہے فقر و فاقہ سے اور حکم دیتا ہے فحش باتوں کا اور اللہ تم سے وعدہ کرتا ہے اپنی جانب سے مغفرت کا اور فضل کا اور اللہ وسعت والا علم والا ہے جسے چاہتا ہے حکمت سے نوازتا ہے اور جسے حکمت کا خزانہ مل گیا اسے خیر کثیر حاصل اور نصیحت تو عقل مند لوگ ہی حاصل کرتے ہیں اور جو کچھ بھی تم خرچ کرتے ہو یا جو نظر تم مانتے ہو تو اللہ تعالیٰ اسے جانتا ہے اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا اگر تم اپنے صدقات کو ظاہر کرو تو بھی ٹھیک ہے اور اگر اسے مخفی رکھو اور فقراء کو دے دو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے اور اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو مٹا دے گا اور اللہ تمہارے اعمال سے باخبر ہے تمہارے اوپر ان کو ہدایت کے راستے پہ چلانے کی ذمہ داری نہیں ہے اللہ جسے چاہتا ہدایت دیتا ہے اور جو مال بھی تم خرچ کرو گے تو اس کا فائدہ تمہاری ذات ہی کو پہنچے گا اور خرچ مت کرو مگر اللہ کی رضا ہی کے لیے اور جو کچھ بھی تم خرچ کرو گے اس کا پورا پورا بدلہ تمہارے سامنے آ جائے گا اور تمہارے اوپر کوئی ظلم اور زیادتی نہیں ہوگی تو انفاق کا حکم ہے اس کا سلسلہ چل رہا ہے اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی ترغیب دی جا رہی ہے اور اس سے پہلے بتایا گیا ہے کہ خلوص دل کے ساتھ اور اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرنا چاہیے اور کبھی احسان نہیں جتانا چاہیے آدمی اگر صدقہ خیرات کر کے احسان جتاتا ہے تو اس کا اجر ضائع ہو جاتا ہے اللہ کے لیے جو کام کیا جاتا ہے اس میں نام و نمود اور ریا اور دکھاوا یہ سب نہیں ہونا چاہیے اسی سلسلے میں آگے فرمایا ہے یا ایھا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم اے ایمان لانے والو جو پاکیزہ روزی تم نے کمائی ہے اس میں سے خرچ کرو تو اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ اللہ کے ہاں وہی چیز قبول ہوتی ہے جو حلال اور طیب ہو پاکیزہ ہو جائز طریقے سے ہم نے جو کمایا ہے اس میں سے خرچ کریں گے تو اللہ تعالیٰ کے وہ چیز مقبول ہو لیکن ناجائز طریقے سے ہم کوئی چیز حاصل کر لیں تو اس میں سے خرچ کریں تو اللہ تعالیٰ کے وہ چیز قبول نہیں ہو سکتی طیب ہونی چاہیے پاکیزہ چیز ہونی چاہیے
रिज्क हलाल हो, तो उसमें से शर्त यह है कि जो चीज़ हलाल हो, तय्यब हो, पाकीज़ा हो, साफ़ सुथरी हो, वही चीज़ अल्लाह के रास्ते में निकाली जाए। और इसी तरह से ज़मीन की पैदावार है, वह मिम्मा अखरजना लकुम मिनल अर्ज, ज़मीन से जो पैदावार हासिल होती है उसमें से भी अल्लाह के रास्ते में निकालो। एक तो उसमें उश्र होता है जो लाजिम है, उसके अलावा भी सदका खैरात करना चाहिए। अगर ऐसी फसल है जिसमें आपको सिंचाई करनी पड़ती है तो उसमें बीसवां निकाला जाता है, और ऐसी फसल है जो बारिश से हो जाती है उसमें दसवां निकाला जाता है। ये तो एक कानूनी चीज़ है, लेकिन कानून से हट करके जितना हो सके अल्लाह के रास्ते में निकालना चाहिए। इसी तरह से तिजारत का जो माल है उसमें 2.5% ज़कात है कानूनी तौर से, लेकिन सदका खैरात जितना हो सके आदमी को करना चाहिए। वला तयम्ममुल खबीस मिन्हु तुन्फिकून, एक बात और बताई गई है कि सदका खैरात के लिए अच्छे माल का इंतखाब करना चाहिए। ऐसा ना हो कि जो घटिया माल हो उसको सदका खैरात के लिए, और जो अच्छा माल हो अपने लिए रख लें। अल्लाह के रास्ते में जो चीज़ निकाल रहे हैं अच्छी चीज़ होनी चाहिए, उम्दा होनी चाहिए। कुरान में कहा गया लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुन्फिकू मिम्मा तुहिब्बून, कि बिर और नेकी का मकाम ये है कि जो चीज़ तुम्हें पसंद है वो अल्लाह के रास्ते में खर्च कर। पसंदीदा माल, महबूब माल, तो ऐसा ना हो कि सदका खैरात के लिए घटिया माल का इंतखाब करो, हालांकि वही चीज़ अगर तुमको दी जाए तो तुम जो है खुश दिली के साथ नहीं लोगे, तो अल्लाह के रास्ते में कैसे निकाल रहे हो। जो चीज़ अपने लिए नापसंद करते हो तो वो चीज़ दूसरों के लिए भी नापसंद करना चाहिए। और ख़ास तौर से फ़ी सबीलिल्लाह जो चीज़ निकालना है वो तो बहुत ही उम्दा चीज़ होनी चाहिए, अच्छी चीज़ होनी चाहिए, तो घटिया चीज़ का इंतखाब मत करो। वालमु अन्नल्लाह गनीउन हमीद, और ये बात जान रखो कि अल्लाह तुम्हारा कोई मोहताज नहीं है। अल्लाह ताला जो इन्फाक का हुक्म दे रहा है इसका फ़ायदा तुमको पहुँचेगा, इसका सवाब तुम्हें मिलेगा। अल्लाह ताला तो गनी है, वो किसी चीज़ का मोहताज नहीं है, उसकी तारीफ़ तो पूरी कायनात कर रही है। हम अगर कुछ खर्च कर रहे हैं अल्लाह के रास्ते में तो इसमें हमारी भलाई है, इसमें हमारा फ़ायदा है। अश्शैतानो यअदुकुमुल फ़क्रा व यअमुरुकुम बिल फ़हशाए, शैतान तुमको डराता है फ़क्र फ़ाका से और फ़हश कामों का हुक्म देता है। इन्फाक से रोकने के लिए शैतान की दो तदबीरें हैं। एक तो वो दिल में ये खौफ बैठाता है कि इस तरह से खर्च करोगे तो आइंदा तुम्हारा क्या होगा, तुम तो नादार हो जाओगे, तुम्हारे पास कुछ नहीं बचेगा, इसलिए सहत के रखो, खर्च मत करो। तो फ़क्र और फाका से डराता है, इन्फाक करोगे तो फ़कीर हो जाओगे, नादार हो जाओगे। और दूसरी तरफ फजूल खर्ची पर उकसाता है, इधर उधर अपना अलल्ले तलल्ले माल खर्च करेंगे, बचेंगे नहीं तो अल्लाह के रास्ते में क्या खर्च करेंगे। तो दो रास्ते हैं शैतान के, एक तो डराता है कि खर्च करोगे तो कंगाल हो जाओगे, और दूसरी तरफ फहश कामों में खर्च करवाता है, फजूल खर्ची करवाता है। जबकि इसके मुकाबले में वल्लाहु यअदुकुम मग़फ़िरत मिन्हु व फ़ज़ला, अल्लाह तुमसे वादा करता है कि तुम अल्लाह के रास्ते में खर्च करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा, अल्लाह तुम्हारी मग़फ़िरत फरमाएगा और कई गुना बढ़ा चढ़ा करके देगा, उसे उसमें इजाफा होगा, क़यामत के दिन वो चीज़ तुम्हें मिलेगी। तो अल्लाह ताला एक तरफ इन्फाक पर उभारता है, उसकी तरगीब देता है, शैतान उससे रोकने की कोशिश करता है। वल्लाहु वासिउन अलीम, और अल्लाह ताला बहुत उसात वाला है, देने के लिए कोई कमी नहीं, जितना चाहेगा देगा। मंजल लजी युक्रिजुल्लाह कर्जन हसना फ़युज़ाइफ़ लहू अज़ाफ़न कतीरा, कौन है जो अल्लाह को कर्ज़ हसन दे और अल्लाह कई गुना उसे बढ़ा दे। तो अल्लाह ताला के पास कोई कमी नहीं है, जितना चाहेगा देगा, और वो अलीम है, एक एक चीज़ से वाकिफ़ है। जो भी तुम खर्च करोगे अल्लाह उससे वाकिफ़ है और अल्लाह उसका बदला देगा, कोई देखे या देखे वो देख रहा, वो उसका बदला देगा, उसकी कदर करेगा, और तुम्हारा इन्फाक ज़ाया नहीं होगा। युतिल हिकमत मन यशा, अल्लाह ताला जिसे चाहता है समझ बूझ अता करता है, फ़हम और बसीरत अता करता है,
और जिसे फ़हम और बसीरत हासिल हो जाए तो उसको बहुत भलाई मिल गई, और नसीहत तो अक्लमंदी हासिल करते हैं। यहाँ हिकमत से मुराद क्या है? हिकमत से मुराद वो फ़हम है, वो बसीरत है, जो इंसान को आखिरत की तैयारी पर आमादा करती है। ये दुनिया तो आर्जी है, और दानाई का तकाजा ये है, समझबूझ का तकाजा ये है कि इसके बाद जो मरहला आने वाला है, जो हमेशा हमेशा रहेगा, उसकी तैयारी की जाए। तो हिकमत ये है, समझबूझ ये है, दानाई ये है, चालाकी ये है कि जो आखिरत की जगह है, जो हमेशा रहने वाली है, आदमी उसके लिए कुछ आगे बढ़ाए। और जो आदमी दुनिया ही को सब कुछ समझता है, आखिरत को भूल जाता है, वो आदमी बहुत नादान है, चाहे दुनिया में लोग उसको बहुत चालाक समझते हो। फरमाए कि ये हिकमत की बात है, बसीरत की बात है कि आदमी आखिरत की तैयारी करे, और ये हिकमत और ये बसीरत अगर हासिल हो गई तो आदमी को बहुत बड़ा ख़जाना मिल गया। और क़ुरान की नसीहत तो सबके लिए है, लेकिन जो अक्ल रखते हैं, समझ रखते हैं, गौर करते हैं, फ़िक्र करते हैं, वही इसे फ़ायदा उठाते हैं। वमा अनफक्तुम मिन नफका, जो कुछ भी तुम खर्च करते हो, और नज़र तुम मिन नज़रिया, कोई नज़र मानते हो। आदमी कहता है ना कि मैं अगर शिफा याब हो गया तो इतना सदका करूँगा, इसको नज़र कहते हैं। मेरा बेटा ठीक हो गया तो मैं इतना सदका करूँगा, इतनी खैरात करूँगा, इतने लोगों को खाना खिलाऊँगा, इसको नज़र कहते हैं। तो आदमी जब कोई अच्छी चीज़ के लिए नज़र मांगे तो उसको पूरा करना चाहिए, उसके ऊपर एक ज़िम्मेदारी है, और अल्लाह से एक अहद है। वो तो इंसानों से जो अहद होता है उसको भी पूरा किया जाता है, और जो अल्लाह से अहद है बदरजा औला पूरा करना चाहिए। तो जो भी तुम खर्च करते हो या कोई नज़र मानते हो, फ़इन्नल्लाह यालमुहु, तो याद रखो अल्लाह उसे जानता है, अल्लाह उसका बदला देगा। वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, और जो ज़ालिम हैं, नाशुक्रे हैं, अल्लाह की नसीहत से फ़ायदा नहीं उठाते, उनका कोई मददगार नहीं होगा। हिसाब किताब के लिए जब पेश हो गए तो कोई काम नहीं आएगा उनके। इन तुब्दुस सदक़ात फ़निम्मा ही है, व इन तुख्फूहा व तूतूहा अल्फ़ुक़रा फ़व खैरुल लकुम। अब एक तो सदक़ात वाजिबा हैं, जैसे ज़कात वगैरह, ये वाजिब है, लाजिम है, और उसके अलावा जो है नफली सदक़ात हैं। तो जो फ़र्ज़ है, वाजिब है, उसके बारे में तो ये है कि अलानिया होना चाहिए, अलानिया दिया जाए, कोई बात नहीं है। और जो नफली सदक़ात हैं उनको धीरे से देना चाहिए। हदीस में आता है ना कि दाहिने हाथ से दो, बाएं हाथ को पता ना चले। मतलब ये है कि कोई नमूद ना हो, दिखावा ना हो, धीरे से दे दो, मदद पहुंचा दो। आजकल तो ऐसा हो गया है कि थोड़ा सा कोई देता है तो उसका फ़ोटो लेकर के उसको इधर उधर डाल देता है। किसी की मदद कर दिया, अस्पताल में चले गए, गरीबों में कुछ फल तकसीम कर दिया, या कोई इस तरह की बात हो गई तो उसकी नुमाइश जो है वो होने लगती है। जबकि ये है कि इस तरह से दो कि दाहिना हाथ दे रहा, बाएं हाथ को पता नहीं। तो फरमाया गया है कि अगर सदक़ात को तुम ज़ाहिर करो तो भी कोई हर्ज नहीं। कभी कभी ज़रूरत पड़ती है कि दूसरों को तरगीब देने के लिए अलानिया भी किया जाता है, ताकि और लोगों को शौक़ हो। जैसे ग़ज़वे तबूक के मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि भाई ले आओ, इस वक्त ज़रूरत है, लश्कर तैयार करना है, जो हो सके ले आओ। तो बशरे नबी में जो है ला करके लोग जमा करने लगे। उसी मौके पर हज़रत उमर ने कहा कि मेरे घर में अच्छा खासा माल था, मैंने सोचा कि आज मैं हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से आगे बढ़ जाऊँगा। वो आधा लेके चले आए, घर में जो कुछ था आधा लेके चले आए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा घर वालों के लिए क्या छोड़ा, कहा आधा ले आए, आधा छोड़ दिया। और बहुत मगन थे कि आज तो मैं आगे हो जाऊँगा। उसके बाद हज़रत अबू बकर आए तो आपने पूछा घर वालों के लिए क्या छोड़ा, तो कहा उनके लिए अल्लाह रसूल बस जो कुछ था लेके चला आया हूँ, सब लेके चले आए। तो हज़रत उमर ने कहा तो फिर मैंने सोच लिया कि मैं इनसे आगे नहीं बढ़ सकता। वो मौका था, मैं समझा कि आगे बढ़ जाऊँगा, यहाँ भी मैं पिछड़ गया, मैं आधा लेके आया, पूरा लेके चले आए। तो कभी कभी मौका होता है कि अलानिया हो, कभी कभी होता है ना कि भाई मस्जिद की तामीर होने वाली है, इसमें हिस्सा लीजिए। तो एक साहब ने कहा मेरा 10,000 लिखिए, तो एक साहब को तरगीब, उन्होंने कहा मेरा 15,000 ले लीजिए, किसी ने कहा मेरा 20,000 ले लीजिए। तो कभी कभी ज़रूरत ये होती है कि अलानिया हो तरगीब देने के लिए। और आम तौर से जो इनफरादी मदद होती है गरीबों की, वो राजदारी के साथ होनी चाहिए। कोई कार्य खैर है उसके लिए सबको
आप दावत दीजिए। हलानिय तौर से कोई बात नहीं। फरमाया इन तुब्दु सदक़ात फ़नईम्मा है, सदका खैरात अलानिया करो तो भी ठीक है, व इन तुख्फूहा व तूतूहल फ़ुक़रा, लेकिन अगर उसे राज में रखो और गरीबों को दे दो धीरे से, फ़हुव खैरुल लकुम, ये तुम्हारे लिए बेहतर है। व युकफ़्फ़िरु अन्कुम मिन सय्यातिकुम, और तुम अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करोगे, अल्लाह तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा। तो सदका खैरात के ज़रिए से गुनाहों की माफ़ी होती है। वल्लाहु बिमा तअमलूना खबीर, और याद रखो जो कुछ भी खर्च करोगे, जो कुछ भी तुम अमल करोगे, अल्लाह ताला उससे वाकिफ़ है और उसका पूरा पूरा बदला देगा। लैसा अलैका हुदाहुम, अब लोग नहीं मानते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबलीग में कोई कमी नहीं थी, आपकी दावत में कोई कमी नहीं थी, लेकिन नए मानने वाले नहीं मानते थे। तो अल्लाह ताला ने तसल्ली दी कि ज़बरदस्ती हिदायत के रास्ते पर इनको चलाना ये आपकी ज़िम्मेदारी नहीं है। वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, आपका काम पहुंचा देना है, हिदायत जिसको अल्लाह चाहेगा देगा, दिल अल्लाह के हाथ में, जिसको चाहेगा वो हिदायत देगा। वमा तुनफिकू मिन खैरिन फले अनफुसकुम, और जो भी तुम खर्च करोगे तो उसका फ़ायदा तुम्हारी अपनी ज़ात ही को होगा, उसका फ़ायदा तुमको पहुँचेगा। वमा तुनफिकून इल्लब्तगा वजिल्ला, याद रखो जो भी खर्च करो सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा के लिए खर्च करो, अल्लाह को खुश करने के लिए खर्च करो, और किसी से कोई उम्मीद मत रखो। वमा तुनफिकू मिन खैरिन युवफ़ा इलैकुम व अंतुम ला तुज़लमून, और जो कुछ भी खर्च करोगे उसका पूरा पूरा बदला तुमको मिलेगा, और तुम्हारे साथ कोई ज़्यादती नहीं होगी, कोई नाइंसाफ़ी नहीं होगी। अल्लाह ताला बहुत क़दरदान है, और वो सदक़ात और खैरात को कबूल करता है, उसमें इजाफ़ा करता है, जो ख़र्च करोगे उसका पूरा पूरा बदला मिलेगा। तो इन्फाक के सिलसिले में एक तालीम तो इन आयतों में ये दी गई है कि जो पाक और पाकीज़ा चीज़ हो, अच्छी चीज़ हो, उसको ख़र्च करना चाहिए, और नामो नमूद का कोई जज्बा नहीं होना चाहिए, सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा के लिए ख़र्च करना चाहिए। और ये बात भी बताई गई कि मौका महल के लिहाज से कभी ज़रूरत ये होती है कि अलानिया हो इन्फाक, तो उस वक्त अलानिया करना चाहिए, और आम तौर से गरीबों की जब मदद करनी हो तो धीरे से उनकी मदद कर देनी चाहिए, किसी को पता न चले। और बार बार कुरान ने इस बात की यकीन दहानी कराई है कि याद रखो जो कुछ भी तुम खर्च करते हो अल्लाह उसको जानता है, और पूरा पूरा बदला उसका अल्लाह ताला तुम्हें देगा। तो अल्लाह ताला इखलास के साथ हमें इन्फाक की तौफीक दे, और हमारे माल में खैर व बरकत अता फ़रमाए, कबूलियत के शरफ़ से नवाजे। आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।